3 दिन से ज़्यादा नहीं पिलाना है। पिलाने की विधि बताता हूँ और डोज बताता हूँ कि कितना इसको पिलाया जाता है। सांस लेने में परेशानी हो रही है, मैं इसके फायदे बता रहा हूँ, वीडियो पूरा देखें। अगर सांस लेने में भी परेशानी हो रही है, डेंचिक निमोनिया हो गया है, तो इसको सावधानी पूर्वक पिलाइए। नमस्कार दोस्तों, मैं सुरेंद्र बिष्ट अपने YouTube चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, बरसात का टाइम है। किसी भी मौसम में बकरियों को सर्दी, खांसी, निमोनिया आदि की शिकायत हो जाती है। आज मैं सर्दी, खांसी, निमोनिया, अब निमोनिया में अगर वो चीज़ दे दोगे, साथ में एंटीबायोटिक देना बहुत ज़रूरी होता है निमोनिया में। सर्दी खांसी में अगर बुखार नहीं है, आप टेम्परेचर लो, का नॉर्मल टेम्परेचर 102.5 तक और सर्दियों में 101 तक। अगर बकरी खा रही है 100 को भी, अगर खा रही है सब कुछ ठीक है, तो 100 को भी नॉर्मल टेम्परेचर मानेंगे सर्दियों के टाइम में। और गर्मियों के टाइम में अगर खा रही है सब कुछ स्वस्थ है, 103 तक भी है, तो वो नॉर्मल टेम्परेचर है। और एग्जैक्ट बकरी का नॉर्मल टेम्परेचर 102 होता है। अगर आपने टेम्परेचर लिया, बकरी का टेम्परेचर नॉर्मल है, यानी साधारण जो आम तापमान, बकरी को सर्दी हो रही है, खांसी हो रही है, मात्र 3 दिन में उस दवाई को पिलाइए, सुबह शाम पिलाइए, और मात्र 3 दिन में खांसी को कतई जड़ से ख़त्म कर देगी। वो दोस्तों, वो दवाई है ब्रोंकोपायरिन। ये एडिशन है। मैं कोई भी चीज़ का इस्तेमाल करने के बाद, उसका रिजल्ट लेने के बाद ही बताता हूँ कि ये दवाई सही है या नहीं है। अगर आप इस दवाई का अगर इस्तेमाल करोगे 3 दिन तक इसको पिलाना है, मात्र 3 दिन, और 3 दिन से ज़्यादा नहीं पिलाना है। 3 दिन में आप सर्दी हो रही हो, बकरी को खांसी हो रही हो, कैसी खांसी हो, चाहे सूखी खांसी हो, चाहे बलगम वाली खांसी हो, हर दवाई हर प्रकार की खांसी को ये ठीक करती है। मैंने जिस बकरी का रिजल्ट लिया है उसको दिखा रहा हूँ। बकरी थी ये वाली, ये बकरी थी मेरी, खांसी हो रखी थी इस बकरी को। मैंने कोई एंटीबायोटिक नहीं लगाया, कोई इंजेक्शन नहीं लगाया, इसका टेम्परेचर लिया नॉर्मल था। इस बकरी को पिलाने की विधि बताता हूँ और डोज बताता हूँ कि कितना इसको पिलाया जाता है, कितना इसका डोज है। दोस्तों, अगर आपका छोटा मेमना है जिसका बॉडी वेट 5 से 6 किलो है, अगर उसको सर्दी खांसी हो रखी है, मेमना जो चारा खाने लग जाए तो 5 से 10 किलो 15 किलो जो भी है, अगर सर्दी खांसी हो रखी हो, तो इसको 10 ml निकालना और सिरिंज में भरना, उसे धीरे धीरे करके पिला देना। अगर आपकी बकरी 40-50 किलो तक वेट है, 50 किलो तक है, तो इसको 10 ml इसकी डोज है। 10 ml सुबह, 10 ml शाम को। 3 दिन से ज़्यादा नहीं देना है, क्योंकि बकरी का सर्दी खांसी को जड़ से ख़त्म कर देगी। तो और अगर बकरी या बकरा 50 किलो से ऊपर है, अगर इसका जैसे ये है मेरा बकरा, इसका 70-80 किलो है, जैसे इसका 70-80 किलो वेट होगा, तो इसको हमें 15 ml सुबह, 15 ml शाम को। 50 किलो तक 10 ml, और 50 किलो से ऊपर अगर बॉडी वेट है तो 15 ml तक सुबह देना है, 15 ml शाम को देना है। 3 दिन में आप बकरी की कैसी भी खांसी हो, कैसी भी सर्दी हो, उसको जड़ से ख़त्म कर देगी। तो दोस्तों, ये खांसी किसी भी मौसम में आती है। अगर हमें सर्दी खांसी को अगर तुरंत ठीक ना करें, तो ये आगे जाके निमोनिया का रूप धारण कर लेती है। निमोनिया काफ़ी घातक बीमारी है बकरियों के लिए। इसलिए सर्दी खांसी जब भी हो, तब तुरंत इस चीज़ का इस्तेमाल करके को पिलाएं। अगर ये आपको मिल जाता है तो इससे बेहतरीन दवा कोई नहीं है। मैंने सर्दी खांसी की बहुत सी दवाई यूज कर ली, लेकिन इसका रिजल्ट मैंने जो मिला है मुझे, और किसी दवाई में नहीं मिला है। इंजेक्शन लगाने से बकरियों का, एक तो बकरियां तनाव में आ जाती हैं, जैसे हमारी भी बॉडी में अगर सुई लगाए तो डॉक्टर लगाए तो हमें दर्द होता है, उसी प्रकार बकरियों को भी तनाव होता है। इसलिए मैं इंजेक्शन लगाना उचित नहीं समझता हूँ। अगर मजबूरी है तब तो इंजेक्शन लगाना ठीक है, लेकिन अगर मजबूरी नहीं है तो इंजेक्शन लगाना उचित नहीं है। इसलिए अगर जब भी सर्दी खांसी हो, अगर ये आपको ये दवाइयाँ मिलती है, ये बहुत बेहतरीन दवाई हैं।
बहुत ही अच्छी दवाई है, आयुर्वेदिक दवाई है। ये गाभिन को भी दे सकते हैं, किसी भी छोटे मेमना, अगर छोटा मेमना को सर्दी खांसी है तो डोज थोड़ा कम कर दीजिए, 5 ml कर दीजिए, उसको दीजिए, सुबह शाम दीजिए, हल्के हल्के पिलाइए। और पिलाते समय, दवा को पिलाते समय ये ध्यान रखना है कि दवा एकदम से अंदर ना चले जाए, वो धीरे धीरे पिलाए, नहीं तो डेंचिंग निमोनिया भी हो सकती है। और साथ में अगर डेंचिंग निमोनिया है, सांस लेने में परेशानी हो रही है, मैं इसके फायदे बता रहा हूँ, वीडियो पूरा देखें। अगर सांस लेने में भी परेशानी हो रही है, डेंचिंग निमोनिया हो गया है, तो इसको सावधानी पूर्वक पिलाइए। डॉक्टर को आने से पहले इसको धीरे धीरे करके, अगर डेंचिंग निमोनिया भी हो गया, कुछ भी हो गया है, तो इसको धीरे धीरे करके उसको पिलाइए, तो इससे बहुत ही आराम मिलेगा, बकरी को काफ़ी राहत महसूस होगी। तो दोस्तों, अंत में मैं यही कहूँगा, आपको मेरे दी गई ये जानकारी कैसी लगी? अगर जानकारी आपको पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और कमेंट करना। धन्यवाद।